दोस्तों कैसे आप लोग, मैं करता हूँ सब लोग अच्छे होंगे। तो भैया आज हम वीडियो लेकर आए हैं नया, एक बिल्कुल अलग वीडियो। और इसके बारे में बहुत कम लोगों ने बताया हुआ है। मैं आपको बिल्कुल एक्यूरेट चीज़ें बताऊंगा सारी की सारी। ये हमारा अवनी कंपनी का फायर अलार्म सिस्टम है। तो इसमें क्या है, हमने कनेक्शन किए हुए हैं, जैसे आप देख सकते हो। तो ये चल रहा है हमारा और हमने चालू कर दिया है। इसकी एड्रेसिंग हमने सिस्टम से कर दी है। अब भाई मैं इसमें थोड़ा सा परेशान हुआ, तो मैं अब इसको किस तरह मैंने इसको रेडी किया, जो मेरे भाई कोई फंस जाए तो मेरी वीडियो देख सकता है और बिल्कुल क्लियर वो समझ सकता है कैसे कैसे मैंने काम किया। क्योंकि बहुत सारे नए बंदे होते हैं, उन्हें कम मिल जाता है। जैसे मुझे, मैं परेशान हुआ, पर आप लोग परेशान ना हो, इसलिए मैंने एक वीडियो बनाई है, बना रहा हूँ। इसमें क्या करना है, ये हमारा फायर पैनल है, ठीक है। इसमें क्या है, एक तार हमारा गया हुआ है जो ये बॉक्स लगा है, इसे आइसोलेटर मॉड्यूल बोलते हैं। मतलब अगर किसी वजह से अंदर कोई लागत लग गई तो ये सप्लाई कट कर देगा। तो अब हमने क्या है, हमें करनी होती है इनकी जो एड्रेसिंग। ये हमारा स्मोक डिटेक्टर है, इसकी करनी होती है हमें एड्रेसिंग। तो हम इसकी एड्रेसिंग कैसे करेंगे, मैं तो आपको थोड़ा बता देता हूँ। इसे हमने खोल दिया, इसके अंदर बटन लगे हुए हैं, देखो आप, बटन है ना छोटे छोटे। और ये इसका चार्ट है, देखो आप, देखो इसमें एग्जाम्पल लिखा हुआ है इस तरह का। तो हमें क्या करना है, इसको हमें मान लो हमें कोई भी एक नंबर बनाना, तो एक नंबर का लिखा हुआ है, एक बटन नीचे को बाकी सब ऊपर को। तो हमें ऐसे करना है, एक बटन नीचे को बाकी सब ऊपर को। तो ऐसे इसमें चलता ना, इसमें नंबर लिखे हुए हैं, देखो जितने भी आप लगाओगे इसमें नंबर लिखे हुए हैं, 1 2 3 4 5 6 7, ये भी ये लिखे हुए हैं 255 तक। तो आपको नंबर जरूर चूज़ करने हैं। नंबर 1 पे ये सेटिंग करनी है, नंबर 2 पे ये सेटिंग करनी है, नंबर 3 पे ये सेटिंग करनी है, 4 पे सेटिंग करनी है, 5 पे सेटिंग करनी है। तो ऐसे इसका एड्रेसिंग होती है। जैसे मैंने लगाया है, मेरा नंबर 1 ये वाला है, ठीक है। उसके बाद मेरा जो नंबर 2 मैंने लगाया हुआ है, नंबर 2 जो मैंने लगा हुआ है वो यहाँ पे लगा हुआ है। नंबर 3 मेरा वहाँ सामने है। नंबर 4 है। नंबर 4 के बाद हमने यहाँ से निकाल के वायर ये वाली, और हमारा नंबर 5 हमारा ये वाला है। नंबर 5 इसमें ये जो है तो 5, और नंबर 6 एक अंदर फार्मर है, अंदर 7। उसके बाद हमने एमसीबी लगा रखी है, मैनुअल कॉल पॉइंट, एमसीपी बोलते हैं इसको, मैनुअल कॉल पॉइंट। कुछ दिक्कत वजह से हो जाए तो खुद दबा के, बटन दबा के अंदर चालू कर सकते हैं। इसके बाद हमने एमसीपी लगाई हुई है। एमसीपी के बाद एक स्मोक डिटेक्टर हो रहा है हमारा, और 2 हमारे इसके पीछे हैं, एक ये रहा, एक उसके बाद ये रहा सामने। और उसके बाद क्या है, फिर हमने अपना एमसीपी तार रखा है, मैनुअल कॉल पॉइंट, ठीक है। आइसोलेटर लगा रखा है सबसे पहले, फिर एमसीपी पॉइंट। उसके बाद यहाँ से लगा के हमने होटर लगाए हुए हैं, एक यहाँ लगाया हुआ है, एक वहाँ लगाया हुआ है, और एक हमारा स्मोक डिटेक्टर हो रहा, एक बिल्कुल हो रहा सामने दिखाई दे रहा होगा आपको, और एक वो रहा। उसके बाद हमने वहाँ ले जाके एमसीपी वहाँ गार्ड साहब के पास आ रखी है, कोई वजह से गार्ड साहब वहाँ कर सके। और उसके बाद यहाँ के पैनल लगा रखा है। तो इनमें क्या है, इनके कनेक्शन जो होंगे वो होंगे इसमें, देखो इसमें लिखा हुआ है लूप 1। जैसे सीरीज में कनेक्शन करते हैं ना, इसमें ऐसे कनेक्शन होंगे लूप 1 में। एक यहाँ के 80 तार निकलेंगे। ये कनेक्टर है, देखो इसमें मेरा ये कनेक्टर, जैसे मैं दिखाता हूँ आपको, कनेक्टर ये रहा। जैसे हमने कनेक्शन करे हुए हैं, तो इसमें एक काला यहाँ लगेगा और एक लाल हमारा यहाँ लग जाएगा, और वो अगले के लिए चला जाएगा। और एंड में आगे क्या होगा, एक जैसे हमारा ये एक है, जैसे मान लो हमारा ये एक है, दूसरे में चला गया, तीसरे में चला गया, ऐसे चौथे में चला गया, लूप बना के। और एंड में आगे इसमें लिखा हुआ है, तो हमारा लिखा हुआ है, देखो पैनल पे ये लिखा हुआ लूप इनका प्लस माइनस यहाँ जाना है, लूप आउटपुट यहाँ से आना है, मतलब घूम फिर के जो आएगा यहाँ जाएगा। NAC हो गया, ये हमारा हो गया जो ये होटर लगे हुए हैं, वो 3 हमने होटर लगाए हैं। होटर दिख रहा होगा आपको, जैसे हम चलाएंगे, होटर लगा रखे हैं, होटर लगे हुए हैं, ये आइसोलेटर मॉड्यूल लगे हुए हैं। इस तरह के कनेक्शन होने हैं। एड्रेसिंग के लिए मैंने बता दिया आपको कि आप इस तरह पर्चे को उठाओ, और जैसे इसमें एक नंबर पे बटनों का हुआ है, ऐसे एक नंबर पे इस पर कर दो। तो ऐसे बटनों का सारा होना है, ठीक है। आगे समझ में किसी को दिक्कत हो, परेशानी हो, तो भाई मुझे मैसेज कर सकता है, इसके बारे में मैं बता दूंगा। और इसमें इस तरह से एड्रेसिंग होती है। और भैया इसमें हमने इसकी एड्रेसिंग के लिए हमने CD आती है, CD लगाओ, और CD में मैं पूरा ऑप्शन आता है, एक ऑप्शन आता है इस तरह का, मैं दिखा देता हूँ आपको एक बार लैपटॉप पे। तो मैंने होगा मेरे पास, मैंने खोल रखा था अभी, ये इसका पैनल खुला हुआ है। इसको हम प्रोग्राम को करेंगे, इसकी CD को हम ऐसे इसे मिनिमाइज़ करते हैं, है ना। इसको हम इसकी वो खोलते हैं अभी एक बार, CD का वो खोलते हैं। CD यहाँ लगी हुई है हमारी, द PC में गए, ये हमारी DVD खुली हुई है। और ये है ऑपरेटिंग मैनुअल, देखो ऑपरेटिंग मैनुअल हमारा खुल जाएगा। तो ऑपरेटिंग मैनुअल में हम CD लगाएंगे ना, हमें सॉफ्टवेयर कैसे डाउनलोड करना है, रिएक्ट का, इसमें कैसे कैसे काम करना है, इसमें सब लिखा हुआ है। देखो जैसे आप समझ सकते हो, देखो ये सब लिखा हुआ है कि हमें एप्लीकेशन कैसे डाउनलोड करनी है, कैसे हमें क्या करना है ना। कुछ नहीं करना है आपको भाई, कुछ नहीं है इसमें। ये मैंने आपको कनेक्शन बता दिए, है ना। ये इसमें
इसमें सब, इसमें कैसे कैसे करना है, क्या क्या करना है, वो इसमें खोलोगे ना आपको सब कुछ लिखा हुआ आएगा कि सॉफ्टवेयर में आपको कैसे कैसे क्या क्या करना है। देखो यहाँ लिखा हुआ है। और इसमें हम CD, इसमें लिखा हुआ भी होगा, CD डालेंगे पहले, लिखा हुआ ना रिएक्ट कॉम सेंट्रल वगैरह का दे रखा है, तो ये रहा ना। अब ऊपर जाएंगे हम, ये यहाँ लैपटॉप में क्या क्या होना चाहिए और ये लिखा हुआ है यहाँ पे रिएक्ट कॉन्फ़िगरेशन वगैरह लिखा हुआ है। ये देख के आप कर सकते हो। उसमें CD वगैरह के बारे में लिखा हुआ है, पूरा इंस्ट्रक्शन है इसमें, है ना। इस पर लिखा हुआ भी है, कॉन्फ़िगर टू स्टेशन वगैरह लिखे हुए हैं, एथरनेट वगैरह का लिखा हुआ है, कैसा लिखा हुआ है इसका, ठीक है। इसके बाद इसमें कॉलर पॉइंट कैसे है, कैसे होना है, जो लिखा हुआ है इंस्टॉलेशन CD द कॉन्फ़िगरेशन इंस्टॉलेशन प्रोसेस फुल्ली ऑटोमेटिक प्रोसेस दैट इज लॉन्च फ्रॉम द कॉन्फ़िगरेशन टूल इंस्टॉल CD। तो ऐसे ही करना है और पूरा प्रोसेस इसमें लिखा हुआ है। इस तरह प्रोसेस करोगे ना आप, पूरा आपका प्रोसेस हो जाएगा। और CD लगाओगे इसमें राइटर में, और सारा प्रोसेस आपका हो जाएगा। और उसके बाद आपको एड्रेसिंग मैंने आपको बताई थी।